के दिनों में ड्राई कफ जिसे सूखी खांसी कहते हैं की समस्या बहुत ज़्यादा चल रही है। इस समय व्यक्ति को खांसी चलती है पर बलगम नहीं आता है। खांसी करने पर गला छिल जाता है। यह समस्या व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है उसके बारे में जान लेते हैं। इस समय व्यक्ति को एक सिरप तथा 2 तरह की टेबलेट दी जाती है, जिसमें जो सिरप है डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन कॉम्बिनेशन की सिरप होती है, जिसमें डेलिटस डी सिरप तथा ग्रिलिंटक्स सिरप मुख्य है। इसे दिन में 10 ml 3 बार दिया जाता है। साथ में जो टेबलेट है उसमें मोन्टिलुकास और लिवोसिट्राजिन तथा डेक्सामेथासोन टेबलेट दी जाती है, जिसे रात को एक एक टेबलेट लिए जाने की सलाह दी जाती है। इन्हें 5 दिन तक दिया जाता है और व्यक्ति की खांसी काफ़ी आराम मिलता है। ऐसे ही दवा से जुड़ी जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।